जिसको जो भी बुखार है, सर्दी है, खांसी है, उसके लिए अच्छा उसका बता रहा हूँ, देखिए। जिस किसी को बुखार है, सर्दी है, खांसी है, बहुत दिन से जा नहीं रही है, तो इसके लिए बेहतरीन इसका लेके आऊँ टैबलेट है नाइसिब 200 DT। ये दिन में 2 टाइम ले सकते हो आप। नेक्स्ट है एलिस्मॉन्ट, इसको 2 टाइम्स लेना है। इसको सर्दी खांसी जा ही नहीं रही है इसके लिए। और ये क्या है, खांसी वगैरह ज़्यादा हो रही है, किसी को बुखार है, बॉडी पेन है, तो इसके लिए भी ये मेडिसिन बहुत बेहतरीन है, आप ट्राई करके देख सकते हैं। तीनों मेडिसिन आप जब लेंगे तो क्या खाना खाने के बाद ही लेना है मेडिसिन, ठीक है। सर्दी खांसी बुखार चला जाएगा, विंटर सीज़न है, इसमें ज़्यादा सर्दी खांसी बुखार हो रही है, इसके लिए आप क्या है ट्राई कर सकते हैं। दिन में 2 बार लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है, ठीक है।